भारत में खांसी के शरबत से बच्चों की अमवात के दिल खराश वाक़ये ने एक बार फिर मोदी हुकूमत के सेहत के निज़ाम पर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। आलमी इदारा सेहत ने नई दिल्ली से वजाहत तलब कर ली है कि आया वही जहरीला शरबत जिसके बायस बच्चों की अमवात हुई किसी दूसरे मुल्क से बरामद किया गया था या नहीं। WHO का कहना है कि भारत की तस्दीक के बाद कोल्ड ड्रिंक खांसी के शरबत से मुतालिक आलमी सतह पर मेडिकल अलर्ट जारी करने पर गौर किया जाएगा। भारतीय मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता एक माह के दौरान 5 साल से कम उम्र 17 बच्चे जहरीला शरबत पीने से हलाक हो चुके हैं। लेबोरेटरी टेस्ट में इंकशाफ हुआ कि दवा में डाइथिलिन ग्लूकल नामी खतरनाक केमिकल इजाजत याफ्ता हद से 500 गुना मौजूद है। रियासत तेलंगाना ने फौरी तौर पर 2 खांसी के शरबतों पर पाबंदी आयद कर दी है, जबकि अवामी हलकों में शदीद गम और गुस्सा पाया जा रहा है। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत जाली दवाएं फरोख्त करके अवाम की जानों से खेल रही है। वज़रा खुद ये दवा पी कर दिखाएं। बैनुल-अक़वामी जज़ीरे राइटर्स और डोचे विले के मुताबिक भारत में तैयार करदा शरबतों में जहरीले केमिकल पाए गए हैं, जिन्होंने भारत की दवासाजी की साख को शदीद नुकसान पहुंचाया है। आलमी इदारा सेहत याद दिलाता है कि 2022 में गम्बिया में 70 बच्चों की हलाकत भी भारतीय शरबत से जोड़ी गई थी। माहिरीन का कहना है कि ये वाकया सिर्फ दवा की नाकामी नहीं बल्कि भारत के निज़ाम सेहत बदइनवानी और हुकूमती बेहिसी का संगीन मजर है। भारत में जहरी दवाओं से होने वाली ये अमवात आलमी बरादरी के लिए एक अलार्म है। सवाल ये है कि कब तक मासूम जाने हुकूमती गफलत की भेंट चढ़ती रहेंगी।